दोस्तों सावधान हो जाइए क्योंकि और एक वायरस स्प्रेड हो चुकी है जिसका नाम H1N1। H1N1 एक इन्फ्लुएंजा वायरस है जो कॉमन फ्लू के जैसे सिम्टम्स प्रोड्यूस करता है, जैसे कि फीवर, कॉफ, बॉडी एक्स, फटीग एटसेट्रा। ये वायरस ह्यूमन टू ह्यूमन स्प्रेड होता है और सीजनल फ्लू के तरह फैल सकता है। इस रिलेटेड और जाने के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट कीजिए।